all, welcome back to my YouTube channel. My name is Priyanka and I'll be really happy if you take a moment and subscribe to my channel. So आज मैं आई हूँ लीला होटल इन दिल्ली और यहाँ पे हमने किया है एक स्वीट बुक. सो आई एम गोइंग टू शो यू द स्वीट इन डिटेल. अगर आपको कभी बुक करना हो तो एक स्वीट टूर करवाऊंगी मैं आपको, इंक्लूडिंग ऑल द पार्ट्स ऑफ द स्वीट. और आई होप यू विल लाइक द वीडियो एंड इफ यू लाइक इट देन प्लीज share it and subscribe to my channel. So we've booked a suite in Leela Hotel and this is the entry. On left we have this luggage space. It's quite big space for keeping the luggage. Then they have closet, lovely. And इसमें आपको यहाँ पर मिलेगी iron, pressing stand, bathrobes and 2 pairs of slippers and some laundry bags. So yeah, great space for keeping the luggage. I think यहाँ पे भी कुछ है, यहाँ पे भी space है to hang your clothes. So अगर आप wedding वगैरह के लिए book करते हो तो obviously you have good space to keep your heavy dresses and all. Then they have locker to keep your expensive things here safe. Now let's move on. Let's go to the room, living space of the room. So this is the living space. काफ़ी ज़्यादा अच्छी है ये, spacious है. So you can party, sit together and have a good time. So we have 2 chairs here with a table. Then this is a beautiful lamp और scenery भी बहुत प्यारी है. And then we have 1 2 3 4-seater sofa. So in all 6-seater space है, which is I think sufficient एक suite के लिए. Then they have a TV here. Now let's move on to the bedroom. ये रहा bedroom और bedroom काफ़ी अच्छा cozy सा लग रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है. सो लैम्प्स हैं, बेड भी बहुत अच्छा लग रहा है. एंड देन दे हैव दिस स्पेस फॉर सिटिंग. देन देयर इज 1 सोफा एंड अ पफी विद अ साइड टेबल. देन दे ऑल्सो हैव दिस स्टडी टेबल. सो इफ यू आर staying here for some work purpose then you can sit here and do your work. So you can, you need not miss your office, of course. Then there's TV. So मैंने आपको दिखा दिया पूरा बेडरूम. यहाँ पे लगे हुए हैं कर्टन्स के बाहर का व्यू दिखाती हूँ आप लोगों को. शिट, अभी कुछ नहीं दिख रहा है, इट्स नाइट. कोई बात नहीं, मॉर्निंग तक अगर हम रुके तो आई विल शो यू. ओके, सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द वॉशरूम. और ये बेदिंग एरिया काफ़ी अच्छा है एंड द कंट्रोल्स आर विद द बटन्स. सारे बटन कंट्रोल्स हैं यहाँ पर, ऑल ऑन ऑल ऑफ. देन वी हैव रिलैक्स हियर. ये बेदिंग एरिया का है. सो यू कैन नोटिस लाइट्स ऑफ एंड ऑन हो रही हैं बेदिंग एरिया की यहीं से. सो आई हैव स्विच देम ऑन. लेट्स मूव इनसाइड नाउ. सो दिस इज़ क्वाइट अ नाइस वॉशरूम, काफ़ी ज़्यादा बड़ा है. सो इट्स अ बिग स्पेस. बहुत ही अच्छा लगा है मुझे स्वीट का वॉशरूम. वैसे स्वीट्स के वॉशरूम्स बड़े ही होते हैं बट दिस इज़ क्वाइट नाइस. देन दिस इज़ द वैनिटी एरिया और वैनिटी एरिया के साथ में यहाँ पर है बाथटब भी काफ़ी अच्छा है. देन यहाँ पे ब्लाइंड्स हैं सो यू कैन क्लोज देम एंड देन हैव अ शावर. ये रहे सारे बटन कंट्रोल्स. फ्रॉम हियर यू कैन स्विच ऑन द लाइट फॉर द शावर स्पेस. देन फॉर वैनिटी का मैं दिखाती हूँ आपको. सो स्विच इट ऑफ, स्विच इट ऑन. सो ऑल द बटन कंट्रोल्स. Then you can see 2 doors here. One of them is a powder room. So one of them is a powder room. So ये भी काफ़ी spacious है. And they have a separate bathing space. shower area. So shower area है, थोड़ा सा compact लग रहा है मुझे. But let me go inside and show you. नहीं, enough है space, ठीक है. एंड दिस इज़ द शावर. सो दिस इज शावर एरिया. अब चलते हैं बाहर. वैनिटी को थोड़ा सा और डिटेल में आपको दिखाती हूँ. सो ये क्लोज मिरर है. सो ओवरऑल अगर मुझे वॉशरूम का रिव्यू देना होगा
तो मुझे ये बहुत ज़्यादा पर्सनली पसंद आया है, बिकॉज मोस्टली स्वीट्स में भी वॉशरूम्स बड़े होते हैं, पाउडर रूम सेपरेट होता ही है, बट ये काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और आप देख सकते हो कि वॉशरूम के साथ में ही देयर इज दिस डोर, जो कि हमारा था क्लॉसेट वाला एरिया। सो आई विल जस्ट स्विच ऑन द लाइट। यस, सो यहाँ पे क्लॉसेट एरिया है। वी शट दिस डोर और वी ओपन दिस और हम डायरेक्टली क्लॉसेट एरिया में। सो दिस इज ऑल कनेक्टेड। देन फ्रॉम हियर वी कम बैक टू द लिविंग स्पेस। तो मैंने आपको पूरा टूर करा दिया है अपने स्वीट का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।